अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा टॉपिक है कॉन्सोनेंट की साउंड्स। इससे पहली वीडियो में हमने आपको अल्फ़ाबेट्स, लेटर्स और इनकी कैटेगरीज के बारे में तफसील से बताया था। उसके बाद हमने वॉवल्स के बारे में बताया था कि इन्हीं लेटर में से 5 लेटर्स वॉवल्स के होते हैं और उनकी फोनिक होती है। और वो कौन से होते हैं? ये वॉवल मैं सर्कल कर रहा हूं, ए, ई, आई, ओ, यू। ये हमारे वॉवल्स हैं और इनकी फोनिक होती है। रिमेनिंग जितने भी लेटर्स हैं वो कॉन्सोनेंट होते हैं, उनकी साउंड्स होती है। अब हम आपको कॉन्सोनेंट की साउंड्स के बारे में बताते हैं कि वो कैसी होती है। आप ये देखें, ये हमारे कॉन्सोनेंट है रिमेनिंग: ब, क, ड, फ, ग, ह, ज, क, ल, म, न, प, क, र, स, ट, प, व, एक्स, जी एंड जी। ये हमारी कॉन्सोनेंट की साउंड्स थी। अब हम आपको बताते हैं कि कॉन्सोनेंट की साउंड्स और वॉवल्स की फोनिक ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बगैर कोई भी इंग्लिश का वर्ड नहीं बन सकता। अब हम आपको बताते हैं कि वर्ड क्या है। व्हाट इज वर्ड? वर्ड इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ लेटर्स। लेकिन कौन से लेटर्स और किस तरह बनेगा वर्ड? बगैर इसके कॉन्सोनेंट के और वॉवल्स के, इसके बगैर वर्ड नहीं बनेगा। इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में आपको तफसील से इनका फंक्शन बताएंगे कि ये किस तरह बोले जाते हैं, लिखे जाते हैं और इनको किस तरह इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए इनको मद्देनजर रखकर हम कोई भी वर्ड बनाना होता है तो वो इसको कॉन्सोनेंट की साउंड्स और वॉवल्स की फोनिक को इस्तेमाल करना जरूरी होता है। इसके बगैर कोई वर्ड नहीं बन सकता। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो। आप इसको लाइक करें। शुक्रिया।